हे एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। सर्दियाँ शुरू होने वाली है तो आज मैं आप लोगों को 4 ऐसे इजी टिप्स बताने वाली हूँ जिसे आप फॉलो करके फिट रह सकते हैं। सर्दियों में सूप का ज़्यादा इस्तेमाल करें। ड्राई फ्रूट को अपनी डाइट का हिस्सा बना लें। ड्राई फ्रूट बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है जिससे हम छोटी मोटी बीमारियों से बचे रहते हैं। जुकाम होने पर गुनगुने पानी या दूध में छुहारे उबालकर पिएं। खांसी आने पर गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पिएं। अंडे की जर्दी पर शहद डालकर खाने से भी खांसी में और जुकाम में आराम मिलता है। हिट द लाइक बटन इफ यू लाइक द